पत्तियों वाला देखें माशाल्लाह। ये है तो प्योर सिंधियों में, लेकिन पता नहीं कैसे थोड़ा लुक इसका ना पंजाब के मुर्गों की तरह है। हालांकि पंजाब का कोई इसमें ब्लड मिक्स है ही नहीं, फिर भी ये देखो ना थोड़ा बहुत फेस ना इसके पंजाब के मुर्गों की तरह जा रहा है। पत्तियां सिंधियों वाली हैं, ताज इसका और नोक जो है ना पंजाब के मुर्गों का है। नलियाँ इसकी जो है ना वो रूह अफ़ज़ा वाली हैं भाई, फुल जो है ना रेड होती हैं। तो पट्ठा है 1 साल तक एज। जोड़ भी इसके ज़बरदस्त ठुके हुए हैं, मोटे, और जो नीचे वाले जोड़ हैं वो 95% तक बंद हैं। तो इसका मतलब है कीलबाज भी ये होगा और कारीबाज भी, दोनों माशाल्लाह है। अभी छोटा पट्ठा फुल एक्टिव माशाल्लाह। ईद के बाद लड़ेगा, रमज़ान के बाद। अभी तो वैसे भी तैयारी खाते खाते रमज़ान आ जाएगा। माशाल्लाह स्पीटर भी होगा ये, बहुत स्पीटर। अगर थोड़ा भी पंजाब का इसके क्रॉस है तो फिर तो बहुत दाबू कील मारेगा भाई। सही है, टोपला पट्ठा है, सिंधी रेड नलियाँ। मोरा 2800 ग्राम, वज़न भी सही है, इसी जान में भी अच्छा उड़ेगा। फिर थोड़ी खाद खुराक खिदमत हो तो माशाल्लाह सही है भाई, मजबूत। जोड़ भी ज़बरदस्त, जान भी ज़बरदस्त।